तो गाइस आज के एक्सपेरिमेंट को करने के लिए हमारे पास है ये फेविकोल, ये रील और ये बलून। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले हमें इस बलून को फुला लेना है और फिर उसके बाद इस गुब्बारे में गांठ लगाकर अब बारी है इस गुब्बारे में फेविकोल को लगाने की। फेविकोल को अच्छी तरह से लगाने के बाद अब बारी है इस धागे को इस गुब्बारे में लपेटने की। गाइस फेविकोल और धागे को लपेटने के बाद ये कुछ ऐसा बन गया। अब हम इसे कुछ देर के लिए अच्छी तरह से सुखाएंगे। तो गाइस सूखने के बाद फूटने के लिए रेडी है हमारा ये बलून। गाइस इसे फोड़ने के बाद जो आवाज आई उसे सुनो, चेक करो। मतलब कि गजब यार। तो गाइस हमारी इतनी मेहनत के लिए एक लाइक तो बनता है।